मेरी स्टोरी को कभी सीरियसली मत लिया करो। मुझे जो पसंद आ जाए वही डाल देता हूँ, चाहे सैड हो, एटीट्यूड हो या लव स्टोरी। मेरे बस मूड पे चलता हूँ, लोगों की सोच पे नहीं। रब्बा मेरे मैनू मेरी हीर तो मिला, रब्बा मेरे मैनू मेरी हीर तो मिला। सैड सॉन्ग मैं लिखदा सुन नहीं हो जाते, सैड सॉन्ग मैं लिखदा सुन नहीं हो जाते। थैंक यू फ्रेंड्स।